ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم. ناظرین کرام, قرآن مجید کی جو آیات آپ کے سامنے آج پیش کی گئی ہیں اس میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ, اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, تم کو موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان ہو کر مرو. واعتصموا بحبل اللہ جميعا, سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. ولا تفرقوا, اور آپس میں تفرقہ پیدا مت کرو. واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء, اس وقت کو یاد کرو جب کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمت تمہیں عنایت فرمائی جب کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے. فألف بین قلوبکم فأصبحتم بنعمته اخوانا, اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں کو آپس میں جوڑ دیا اور تم کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا. وکنتم علی شفا حفرۃ من النار, اور تمہاری حالت یہ ہو گئی تھی کہ تم آگ کے گڑھے میں گرنے کے قریب ہو گئے تھے. فانقذکم منہا, لیکن اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس گڑھے میں گرنے سے بچا لیا. یہ آیات ہم کو بتاتی ہیں کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ آپس میں متحد رہیں, تفرقہ پیدا نہ کریں, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں. اللہ کی رسی کے بارے میں مفسرین کرام نے فرمایا کہ قرآن مجید کو اللہ کی رسی کہا گیا ہے, یعنی یہ ایک ایسا ذریعہ ہے گویا کہ ایک رسی ہے جس کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا بندوں کے ہاتھ میں. جو کوئی اللہ کی اس رسی کو مضبوطی سے تھام لے گا, یعنی قرآن مجید کو مضبوطی سے پکڑ لے گا, قرآن مجید کی تعلیمات پر مضبوطی سے عمل کرے گا, گویا کہ اس نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیا. جو کوئی اس اللہ کی رسی کو تھام لے گا, اللہ تعالیٰ اس کو بلندی عطا فرمائے گا. جو کوئی اس اللہ کی کتاب کو چھوڑ دے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی قبر توڑ دے گا. یہ تعلیمات ہم کو اسلام کے اندر دی گئی ہیں. معلوم یہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں کو آپس میں بہت زیادہ متفق اور متحد رہنے کا حکم دیا گیا. چنانچہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے آپسی اتفاق کا زبردست مظاہرہ پیش کیا, جس کا نتیجہ یہ تھا کہ وہ زمانے میں غالب آئے, اور آج ہم قرآن مجید کو چھوڑ رہے ہیں اس لیے ہم زمانے میں مغلوب ہو گئے. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر, اور ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. قرآن مجید نے ہمیں اتفاق کی زبردست تعلیم دی ہے. آپسی تفرقہ, آپسی لڑائی جھگڑا, آپسی انتشار, اس کی انتہا یہ ہے کہ ہم دو آدمی بھی مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کچھ دن رہ نہیں سکتے. بہت جلدی ہمارے درمیان میں جھگڑا ہو جاتا ہے, بہت جلدی ہم ایک دوسرے کے اوپر ناراض اور غصے میں آ جاتے ہیں, بہت جلد ہم آپس میں جھگڑنے لگ جاتے ہیں, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج دنیا میں ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے. قرآن مجید نے بار بار ہم کو متحد رہنے کا حکم دیا ہے. آج ہم اتحاد کی باتیں تو بہت کرتے ہیں, بہت دعوے کرتے ہیں, لیکن ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ لوگ میری بات پر متحد رہیں. میری مانے تو متحد ہو جائیں گے, لیکن دوسرے کی بات ماننے کے لیے ایک تیار نہیں ہوتا, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ خلفشار اور انتشار کی کیفیت میں پوری امت جی رہی ہے. ہم کو حکم دیا گیا ہے کہ آپس میں تفرقہ نہ پیدا کریں, آپس میں بھائی بھائی ہو جائیں. قرآن مجید نے کہا ہے کہ انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ, بے شک مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں, اگر ان میں کوئی نا اتفاقی ہو جائے تو آپس میں صلح کرائیں. لیکن صلح کرائے کون؟ سبھی ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑے پر اتر آتے, تو صلح کرانے کا کوئی موقع ہی ہاتھ نہیں آنے دیتے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. اور پھر متحد ہونے کے لیے جو اخلاقی تعلیم قرآن مجید نے دی ہے سورہ احزاب میں,
और सूरह हुजरात में वो काबिल अमल हैं, काबिल गौर हैं। हम सबको चाहिए कि सूरह हुजरात की ख़ास तौर से तिलावत करें, उनकी आयात, उस सूरत की आयात को समझें, उस पर अमल करने की भरपूर कोशिश करें। मुत्तहिद न होने की जो वजूहात हैं उन सब का इलाज इस सूरत में बता दिया गया है। एक तो ये है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर क़ौमुम मिन क़ौमिन असा अन यकूनू खैरम मिनहुम। ऐ ईमान वालों, एक कौम दूसरी कौम का आपस में मजाक ना उड़ाओ, हो सकता है कि जिनका मजाक तुम उड़ा रहे हो वो तुमसे बेहतर हो। वला निसा उम मिन निसा इन, और औरतें भी आपस में एक दूसरे का मजाक ना उड़ाएं। असा अन यकुन खैरम मिनहुन, और जो औरतें दूसरों का मजाक उड़ा रही हैं हो सकता है कि अल्लाह के यहाँ वो औरतें बेहतर हैं जिनका मजाक उड़ाया जा रहा है। वला निसा उम मिन निसा इन असा अन यकुन खैरम मिनहुम। वला तलमिज़ू अन्फुसकुम वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब। अपने आप को बड़ा मत समझो, दूसरों का नाम रखकर मत पुकारो, और वला तलमिज़ू अन्फुसकुम वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब बिअसल इस्मुल फुसूक बाद अल ईमान। ईमान लाने के बाद ये बहुत बड़े गुनाह हैं जो तुम कर रहे हो। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़मन लम यतुब फ़ौलाइका हुमुल ज़ालिमून, तुम में से जो कोई इन गुनाहों से तौबा नहीं करेगा वो बड़ा ज़ालिम, बड़ा गुनाहगार होगा। उसके बाद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया ला यग़तब बअदुकुम बअदा, तुम में से कोई आपस में एक दूसरे की गीबत ना करे। और गीबत करने की बुराई आगे अल्लाह ताला ने फरमाई है अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुला लहम अखीही मैतन फकरहतुमू, तुम में से क्या कोई शख्स इस बात को पसंद करता है कि वो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए। फकरहतुमू, तुम इसको बहुत नापसंद करोगे, कराहियत करोगे इस बात से कि तुम अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाओ। चुनांचे इन आयात में जो हमको तालीम दी गई है इस पर अमल करने की ज़रूरत है, ख़ास तौर से रमज़ान मुबारक में रोज़ों के दौरान में एक दूसरे का मजाक उड़ाना, एक दूसरे का नाम रखकर पुकारना, एक दूसरे की गीबत करना, एक दूसरे पर बोहतान तराशी करना, इन सब की सख्ती के साथ ममानियत की गई है। हुदूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दो ख़वातीन का मुकदमा पेश किया गया। हुदूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि अल्लाह के रसूल, ये दो ख़वातीन रोज़े की हालत में हैं लेकिन इतनी कमज़ोर और नातवान हो गई हैं कि मरने के करीब हो गई हैं। हुदूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन औरतों को बुलाया, उनके बारे में कहा गया कि इनके सामने एक प्याला पेश करो। जब उनके सामने प्याला पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हुक्म दिया कि इसमें क़य करो। जब उन्होंने क़य की तो उसमें ताज़ा खाया हुआ गोश्त और खून निकला। लोगों ने कहा कि इन्होंने गोश्त तो खाया ही नहीं था, फिर ये गोश्त और खून किस तरह से निकला? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन औरतों ने सहर तो हलाल से किया लेकिन इफ्तार हराम से किया। मतलब यह है कि सहर तो इन्होंने किया रोज़ा रखने के लिए लेकिन हालत रोज़ा में इन्होंने लोगों की गीबत की, जिसकी वजह से ये रोज़े की शिद्दत में इतना आगे बढ़ गई कि मरने के करीब हो गई। ये मिसाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोगों ने देखी, जो कुरान मजीद की गोया की तफसीर है अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुला लहम अखीही मैतन फकरहतुमू, क्या तुम इस बात को पसंद करते हो कि अपने मुर्दार भाई का गोश्त खाओ? तुम इस बात को नापसंद करोगे। चुनांचे एक और रिवायत में आता है कि इसी तरह एक और शख्स का मुकदमा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया। वो शख्स भी रोज़े की हालत में था, उसके बारे में कहा गया कि इसको रोज़े की भूख और शिद्दत ने मौत के करीब कर दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम अपने दांतों में खिलाल करो, जब खिलाल किया गया तो उसमें से गोश्त के टुकड़े निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस शख्स ने रोज़े की हालत में गीबत की, जिसकी वजह से इस पर रोज़े की शिद्दत इतनी हुई कि वो मौत के करीब हो गया। ये सब मिसालें हमें बताती हैं कि रोज़े की हालत में तो ख़ास तौर से गीबत से, चुगली से, एक दूसरे का मजाक उड़ाने से हमको बचना चाहिए। मज़ीद ये कि हम एक दूसरे से मुत्तहिद रहें, ना मसाजिद में लड़ाई झगड़ा करें, ना आपस में मिल बैठने के मौक़ों पर लड़ाई झगड़ा करें। कितना अजीब व गरीब हमारा इस वक्त हाल है कि हम एक दूसरे से लड़ते हैं। यूं तो सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, तुम सभी कुछ हो बताओ तो मुसलमान भी हो। मुसलमान की तो हालत यह है कि आ गया है लड़ाई में अगर वक्त नमाज, क़िबला रूह हो के ज़मीं बोस हुई कौम हिजाज, एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज, बंदा व साहिब व मोहताज व गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुँचे तो सभी एक हुए। होना तो ये चाहिए था कि हम सब मुत्तहिद होते, मुत्तफिक होते, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए। अल्लामा इकबाल ने दावत दी थी
कि हरम की पासबानी के लिए, मसाजिद की हिफाजत के लिए, मदारिस की हिफाजत के लिए, नौजवानों की हिफाजत के लिए, हमारे दीन और इस्लाम और कुरान और नबी की अजमत की हिफाजत के लिए हमको मुत्तहिद रहने का हुक्म दिया गया था। ये सारे हालात से इस वक्त मिल्लत इस्लामिया गुजर रही है, लेकिन इत्तेफाक वाली कोई कैफियत इस वक्त नज़र नहीं आती। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम रमज़ानुल मुबारक में जहाँ मस्जिद को जाएँ तो मुत्तहिद हो जाएँ और एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा मिलाकर नमाज पढ़े, तो इस बात का सबूत दे कि हम सब आपस में भाई भाई हैं। जिस तरह हमारे कंधे मिले हुए हैं, इसी तरह हमारे दिल भी मिले हुए हैं। जिस तरह एक इमाम की इख्तिदा में हम सब अल्लाह के हुजूर हाजिर हैं और उठ बैठ कर रहे हैं, उसके सामने सजदा रेज हो रहे हैं, इसी तरह हम आपस में दुनिया में भी और मस्जिद के बाहर वाली ज़िंदगी में भी मुत्तहिद व मुत्तफिक रहें। हर मुसलमान एक दूसरे की इज्जत की, आबरू की और उसकी हर चीज़ की हिफाजत करने की कोशिश करें। अगर ये काम हम करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि दुनिया में हम सुरूखुरू होंगे। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक इनायत फरमाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।